नमस्कार, आपका स्वागत है देश परदेश संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह के उस कथन के बारे में जिसमें उन्होंने बताया है कि कैसे पाकिस्तानी फ़ौज और खुफिया एजेंसी ISI कश्मीर में आतंकवाद के खतरे को जिलाए रखने की कोशिशों में जी जान से जुटी हुई है। जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक दिलबाग सिंह ने शनिवार 17 जून को स्वीकार किया कि पाक अधिकृत कश्मीर से कुछ आतंकवादी नियंत्रण रेखा पार कर राजौरी पुंछ में घुसपैठ करने में सफल रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी सेना और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI आतंकवाद को जम्मू कश्मीर में जिलाए रखने के लिए आतंकियों की घुसपैठ कराने की कोशिशों में लगी हुई है, लेकिन नियंत्रण रेखा पर घुसपैठ की कई कोशिशों को नाकाम भी किया जा चुका है। शनिवार को श्रीनगर में पुलिस द्वारा आयोजित जश्न-ए-डल वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल का उद्घाटन करने के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए DGP सिंह ने कहा कि नियंत्रण रेखा पर भारत और पाकिस्तान के बीच संघर्ष विराम समझौते का दोनों पक्षों द्वारा बड़े पैमाने पर सम्मान किया जा रहा है, लेकिन कुछ गतिविधियों के बीच घुसपैठ की कोशिशें हुई हैं, खासकर राजौरी पुंछ सेक्टर और कुपवाड़ा सेक्टर में। हमने घुसपैठ करने वाले समूहों के खिलाफ कार्रवाई की है। पुलिस महानिदेशक सिंह ने कहा कि घुसपैठ करने वाले आतंकवादियों की संख्या काफ़ी कम रही है। उन्होंने कहा, पाकिस्तानी एजेंसियों की ओर से इस तरह की गतिविधियों के जरिए समाप्त होते आतंकवाद के खतरे को बनाए रखने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन नियंत्रण रेखा पर हमारा घुसपैठ रोधी ग्रिड सतर्क है और वे अपना काम कर रहे हैं। समाचार एजेंसी PTI भाषा के अनुसार DGP सिंह ने कहा, इससे पहले भी इस तरह की करीब 6 कोशिशों को नाकाम किया जा चुका है। पुंछ राजौरी क्षेत्र में घुसपैठ की कोशिशें सफल भी रही हैं, जिनमें पाकिस्तान से आए खूंखार आतंकवादियों ने कुछ स्थानों पर आम लोगों और कुछ सुरक्षाकर्मियों को भी निशाना बनाया। उनका पता लगाने और इस तरह की साजिशों को नाकाम करने के लिए अभियान जारी है। गत शुक्रवार को पुंछ और कुपवाड़ा में चलाए गए अभियान को लेकर पुलिस महानिदेशक सिंह ने कहा कि घुसपैठ की 2 कोशिशों को नाकाम कर दिया गया है। उन्होंने कहा, पुंछ में उन्हें घुसने का मौका नहीं मिला और उनके प्रयास को विफल कर दिया गया और आतंकवादी पीछे हटने को मजबूर हो गए। हमने भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किया जो आतंकवादी अपने साथ लाए थे। कुपवाड़ा में पाकिस्तान से आए 5 आतंकियों को मार गिराया गया है। DGP ने कहा कि मुश्किल से ही कोई स्थानीय व्यक्ति आतंकवादी समूहों में शामिल हो रहा है। ये सारी घटना सिर्फ एक ही बात की ओर इशारा करती है कि पाकिस्तान भारत के साथ में कभी भी सच्ची दोस्ती नहीं करना चाहेगा, क्योंकि देश का बंटवारा ही 1947 में धर्म के आधार पर हुआ था। कुछ लोगों को जिन्हें ऐसा लगता है कि आपस में क्रिकेट खेलने से और पाकिस्तानियों को हिंदी फिल्मों में काम करने का मौका देने से आपसी भाईचारा बढ़ेगा, तो वो किसी दीवा स्वप्न को पाले हुए हैं। ये कभी सच नहीं होगा। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।